ट्वेल्थ क्लास का बिजनेस स्टडीज का फर्स्ट चैप्टर है नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो चलिए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा कि मैनेजमेंट होता क्या है। दैट इज इंट्रोडक्शन टू मैनेजमेंट। देखिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो कैसे सक्सेसफुल होती है, जब उसके अंदर जितने भी रिसोर्सेज होते हैं, जितने भी काम करने वाले लोग होते हैं, वो सब अच्छे से काम करें, उसके टारगेट्स अचीव हो जाएं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल होती है। अ, तो क्या-क्या चीजें हैं जिससे कोई ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल हो सकती है? क्या वो प्लांट एंड मशीनरी अच्छे होंगे तो सक्सेसफुल हो जाएगी? क्या उस ऑर्गेनाइजेशन के पास लैंड और बिल्डिंग अच्छे होंगे तो सक्सेसफुल हो जाएगी? क्या उसके पास अच्छी टेक्नोलॉजी होगी तो वो सक्सेसफुल हो जाएगी? या उसकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज अच्छी होंगी तो सक्सेसफुल होगी? या उसकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ज्यादा होगी? या कॉम्पिटिटिव एज होगी, यानी वो कॉम्पिटिटर्स से ज्यादा अच्छी होगी? आपको क्या लगता है, ये सारी चीजें मिलकर किसी ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल बना सकती हैं क्या? तो जरा गौर करने की बात है। ऑल ऑफ देम। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेसफुल होने के लिए ये सारी चीजें होना बहुत जरूरी है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल बनाती हैं, पहला होता है उस ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉइज, यानी कि वो लोग जो वहां पर काम करते हैं। और दूसरा है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट यानी वो लोग जो उस काम को मैनेज करवाते हैं। तो ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सिर्फ प्लांट एंड मशीनरी, लैंड एंड बिल्डिंग, टेक्नोलॉजी, ये चीजें होने से ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल नहीं होती, बल्कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसके एम्प्लॉयज और मैनेजमेंट। देखिए, लोग अलग अलग तरीके के काम करते हैं। कुछ लोग फाइनेंस का काम करते हैं, कुछ लोग प्रोडक्शन में होते हैं, कुछ मार्केटिंग में होते हैं। ये सारे वो लोग होते हैं जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं, ठीक है। मैनेजमेंट क्या होता है बेसिकली? मैनेजमेंट इन्हीं लोगों के कामों को एक डायरेक्शन देता है, इनको एक टारगेट देता है कि आपको क्या काम करना है। मैनेजमेंट इंटीग्रेट्स द एफर्ट्स ऑफ दीज इंडिविजुअल्स टू अचीव अ गोल। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जो एम्प्लॉयज हैं, यदि वो मिलके एक कॉमन गोल के लिए काम करें, यानी कि उस ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस होने के लिए, तभी वो ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल हो सकती है। यहाँ पर कहा गया है कि मैनेजमेंट जो होता है वो अलग अलग लोगों के जो काम है उसको इंटीग्रेट करता है और एक डायरेक्शन देता है, जो कि है गोल्स अचीव करने का। देखिए, एम क्या होता है मैनेजमेंट का? सबसे पहला में एम होता है मार्केट लीडरशिप, यानी उनको मार्केट में सबसे ज्यादा शेयर चाहिए। साथ ही इकोनॉमिकल गुड उनके एम्स भी हो सकते हैं, टू इंक्रीज द प्रॉफिट, प्रॉफिट बढ़ाना, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू प्रोडक्ट्स, मैक्सिमाइजिंग सेल्स, इंक्रीजिंग कस्टमर बेस। तो ये सारे एम होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है। कुछ अच्छे मैनेजर्स के मैं नाम बताऊं जिनके मैनेजमेंट के हम लोग सारे बहुत बड़े फैंस हैं। सबसे पहले मिस्टर नारायण मूर्ति हैं, जो इन्फोसिस कंपनी के मालिक हैं। ये कंपनी उन्होंने चालू की थी 1980s में, और आज की तारीख में ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी टॉप कंपनी है जो आईटी सेक्टर में है। मिस इंदिरा नूई पेप्सिको की आयरन लेडी कहलाती हैं, और ये सीईओ है उस कंपनी की। मिस्टर सुनील मित्तल एयरटेल के मालिक हैं। एक बहुत छोटे से बिजनेस से एक बहुत बड़े एम्पायर तक पहुंचे हैं। मिस्टर रतन टाटा टाटा ग्रुप के चेयरमैन रहे हैं, और ये इनका फैमिली बिजनेस था और इसको एक ये नई हाइट्स तक लेके गए। अब समझते हैं हम बेसिकली हमारे सिलेबस के हिसाब से कि मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है, यानी इसकी डेफिनेशन क्या होती है। वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें ये जो की वर्ड्स हैं जो रेड कलर में आपको नजर आ रहे हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन में इनका होना बहुत जरूरी है। मैनेजमेंट इज डिफाइंड एज अ प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन with the aim of achieving goals effectively and efficiently। तो कुछ वर्ड्स हैं यहाँ पर: प्रोसेस, इफेक्टिवली, efficiently, right, with the aim of achieving goals। यहाँ पर कहा गया है मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, यानी मैनेजमेंट कोई चीज नहीं है, ये एक प्रोसेस है, ये एक प्रक्रिया है, ठीक है। और इसका एम क्या होता है? अचीवमेंट ऑफ गोल्स। गोल्स की अभी मैंने आपसे बात की थी। गोल्स क्या हो सकते हैं? हमको हमारी सेल्स इंक्रीज करनी है, हमको कॉम्पिटिटिव एज चाहिए, हमको मार्केट शेयर बढ़ाना है, वो सारे हमारे गोल्स होते हैं। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट को अगर डिफाइन किया जाए, तो मैनेजमेंट एक ऐसा फोर्स होता है जिसका एम्स होता है गोल्स को अचीव करना इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। ये डेफिनेशन है मैनेजमेंट की।
अब इसमें जो कीवर्ड्स हैं उसको एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहला है प्रोसेस। प्रोसेस का मतलब क्या है? हिंदी में मैंने आपको बताया प्रक्रिया है। ठीक है, तो एक प्रोसेस वो चीज होती है जो कई सारी स्टेप्स में पूरी होती है। प्रोसेस मीन्स द एक्टिविटीज दैट मैनेजमेंट परफॉर्म्स टू गेट थिंग्स डन। ठीक है, तो मैनेजमेंट की जो एक्टिविटीज हैं जिसके थ्रू वो काम करता है, सबसे पहला होता है प्लानिंग, फिर होता है ऑर्गेनाइजिंग, फिर होता है स्टाफिंग, फिर होता है डायरेक्टिंग और लास्ट होता है कंट्रोलिंग। अब ये एक साइकिल है, प्लानिंग से ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग से स्टाफिंग, स्टाफिंग से डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, प्लानिंग, और ये चलता रहता है। ऑलराइट, तो ये की एलिमेंट्स हैं किसी भी मैनेजमेंट के। अब इनका मतलब क्या होता है? प्लानिंग, डिसाइडिंग इन एडवांस व्हाट इज टू बी डन इन फ्यूचर। प्लानिंग का मतलब होता है पहले से ये डिसाइड कर लेना कि फ्यूचर में आप क्या करना चाहते हैं, इसको कहते हैं प्लानिंग। ऑर्गेनाइजिंग द ह्यूमन रिसोर्स इन द बेस्ट पॉसिबल वे। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स होते हैं वो ह्यूमन रिसोर्स होते हैं। ह्यूमन रिसोर्स यानी वो लोग, वो एम्प्लॉयज जो उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं। तो ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग काम कर रहे हैं उनको बेस्ट पॉसिबल यूज करना, यानी उनको इस तरीके से यूज करना कि उससे टारगेट्स अचीव हो सके। नेक्स्ट है स्टाफिंग, पोजिशनिंग राइट पीपल एट राइट जॉब्स एट राइट टाइम। कह रहा है स्टाफिंग का मतलब ये है कि जो सही लोग हैं उनको सही जॉब देना और सही समय पर देना, इसी को स्टाफिंग कहा जाता है। नेक्स्ट है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग का मतलब होता है कम्युनिकेट एंड कोऑर्डिनेट विद पीपल टू वर्क इफेक्टिवली टुगेदर। आपने जो लोग अपॉइंट किए हैं, जिनको आपने स्टाफिंग प्रोसेस में रखा है, उन लोगों को बताना कि आप उनसे क्या करवाना चाहते हैं। इसी काम को उनको कम्युनिकेट करना और कोऑर्डिनेट करना कि वो सारे मिलकर उस काम को करें, इसको डायरेक्टिंग कहा जाता है। कंट्रोलिंग क्या क्या होता है? इवेल्युएटिंग द प्रोग्रेस अगेंस्ट द प्लान्स एंड मेकिंग करेक्शंस। आपने जिन लोगों को जो काम दिया था, क्या वो अपना काम कर पा रहे हैं, इसको इवेल्युएट करना और देखना कि अगर वो लोग नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें करेक्शन करना, या तो उन लोगों को मोटिवेट करना कि वो उनका काम करें, या फिर उनकी जगह किसी ऐसे लोगों को लगाना जो उस काम को कर सकते हो। तो ये सारे आपके मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं और यही प्रोसेस होता है। नेक्स्ट जो वर्ड हमने पढ़ा था दैट वाज इफेक्टिव। इफेक्टिव इज कंसर्न विद डूइंग द राइट टास्क एंड अचीविंग गोल्स। काम को सही तरीके से करना और अपने गोल्स को अचीविंग करना। ठीक है, डूइंग द राइट थिंग्स यानी जो भी काम दिया गया है, जो भी टारगेट है, जो भी आपका एम है, उसको अचीव करने को ही इफेक्टिवनेस कहा गया है। दूसरा वर्ड था एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब है मींस डूइंग द टास्क करेक्टली एंड विद द मिनिमम कॉस्ट। यानी आप काम को सही भी करें और कम से कम खर्चे में करें। मिनिमम कॉस्ट, मिनिमम मटेरियल्स, मिनिमम इक्विपमेंट एंड पर्संस रिक्वायर्ड। यदि आप किसी काम को कर रहे हैं और कम से कम खर्चा कर रहे हैं, कम से कम मटेरियल यूज कर रहे हैं, कम से कम इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं, कम से कम लोग यूज कर रहे हैं, तो दैट मीन्स यू आर एफिशिएंट। ठीक है, तो इफेक्टिव के लिए कहा गया है डूइंग द राइट थिंग्स और एफिशिएंट के लिए कहा गया है डूइंग थिंग्स राइटली। इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। राइट, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इफेक्टिवनेस। इफेक्टिवनेस क्या होता है? फिनिशिंग द गिवन टास्क, यानी जो भी काम, जो भी एम आपने किया है, जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है, उसको पूरा करना यानी इफेक्टिव। Effectiveness in management is concerned with doing the right task, completing activities and achieving goals. मैनेजमेंट की भाषा में अगर मैं बात करूं तो इफेक्टिव का मतलब होता है जो भी राइट टास्क है उसको पूरा करना, सारी एक्टिविटीज को पूरा करना और अपने गोल्स को अचीव करना। In other words, effectiveness is concerned with the end result. Effectiveness actually count की जाती है end result से। यदि आपने सारे efforts किए जो भी आपको करने थे और end में आपने अपने काम को achieve कर लिया, पूरा कर लिया, तो इसको effective कहा जाएगा। और अगर आपने सारे काम करने के बाद भी आप result को achieve नहीं कर पाए तो उसको ineffective कहा जाएगा। That is effectiveness. नेक्स्ट है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है? मींस डूइंग द टास्क करेक्टली विद द मिनिमम कॉस्ट। एफिशिएंट का मतलब होता है आपको जो भी काम दिया गया है आप उसको करेक्टली करें, सही तरीके से करें विद मिनिमम कॉस्ट। कम से कम खर्चे में काम को सही तरीके से करना इज कॉल्ड एज एफिशिएंसी।
If by using less input resources, that is money, material, equipment, person, more benefit are derived, then efficiency has increased. यदि आप कम से कम रिसोर्सेस को यूज करते हैं और ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट्स अचीव कर पाते हैं, तो इसी को एफिशिएंसी कहा गया है। यहाँ पे रिसोर्सेस क्या है? मनी है, मटेरियल है, इक्विपमेंट है, पर्सन्स है, और इनफैक्ट टाइम भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। Efficiency is also increased when for the same benefit or output with fewer resources are used and less cost is incurred. कहा गया है यदि आप कम resources यूज कर रहे हैं, कम खर्चा कर रहे हैं, that is also known as efficiency. Effective but not efficient. अब एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं कि कोई काम इफेक्टिव कैसे हो सकता है जबकि वो एफिशिएंट ना हो। Suppose a company's target production is 5,000 units in a year. किसी कंपनी का टारगेट है 5,000 यूनिट्स प्रोड्यूस करना। टू अचीव दिस टारगेट द मैनेजर हैज टू ऑपरेट ऑन डबल शिफ्ट, ठीक है, ड्यू टू पावर फेलियर मोस्ट ऑफ द टाइम। अब क्या है कि इस टारगेट को अचीव करने के लिए जो उनका प्रोडक्शन मैनेजर है, उस प्रोडक्शन मैनेजर को डबल शिफ्ट काम करना पड़ रहा है, यानी वो लोग रात में भी काम करते हैं। कारण क्या है? ड्यू टू पावर फेलियर, वहां पर अक्सर पावर फेलियर हो जाता है। The manager is able to produce 5,000 units but at a higher production cost. हालांकि मैनेजर जो है, प्रोडक्शन मैनेजर, उनने 5,000 यूनिट्स प्रोड्यूस कर ली उस ईयर में, बट उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट ज्यादा आई। इन दिस केस द मैनेजर वाज इफेक्टिव बट नॉट एफिशिएंट। तो इस केस में हम क्या कहेंगे कि मैनेजर इफेक्टिव तो है बट एफिशिएंट नहीं है, यानी उन्होंने टारगेट तो अचीव कर लिया, दैट इज इफेक्टिव, बट वो एफिशिएंट नहीं है क्योंकि उनकी कॉस्ट बहुत ज्यादा है। एफिशिएंसी का मतलब होता है मिनिमम कॉस्ट में। सिंस द सेम आउटपुट मोर इनपुट्स वर यूज्ड, तो आउटपुट तो वही सेम था लेकिन इनपुट्स उन्होंने ज्यादा इस्तेमाल किए। डबल शिफ्ट काम हुआ तो डबल लेबर लगा, लेबर के लिए कॉस्ट का खर्चा हुआ, इलेक्ट्रिसिटी के लिए जनरेटर यूज किए गए। तो यहाँ पर क्या कहा गया कि ये जो काम हुआ है दैट इज इफेक्टिव बट नॉट एफिशिएंट, राइट। नेक्स्ट एग्जांपल है एफिशिएंट बट नॉट इफेक्टिव। यहाँ एफिशिएंसी तो है बट इफेक्टिवनेस नहीं है। Business may concentrate more on producing goods with fewer resources. That is cutting down cost but not achieving the target production. आप यही सोचिए कि बिजनेस जो है उनने डबल शिफ्ट में ऑपरेट नहीं किया होता और 5,000 यूनिट्स की जगह उनने 4,000 यूनिट्स प्रोड्यूस किए होते, तो उनने कॉस्ट तो बचा ली लेकिन वो टारगेट को अचीव नहीं कर पाए। यानी कि वो एफिशिएंट तो है बट इफेक्टिव नहीं है क्योंकि टारगेट पूरा नहीं हुआ। खर्चे बचा लिए, टारगेट पूरा नहीं हुआ, due to which the goods do not reach the market and hence the demand for them declines and competitors enter the market. This is a case of being efficient but not effective since the goods did not reach the market. अब हुआ क्या? आपकी मार्केट में 5,000 यूनिट्स की डिमांड थी, आप 4,000 यूनिट्स से पहुंचा पाए, तो मार्केट में जो 1,000 यूनिट्स थी वो सप्लाई करने के लिए कोई दूसरा कॉम्पिटिटर खड़ा हो गया, आपका मार्केट में शेयर का लॉस ही हो गया, साथ में कॉम्पिटिटर की भी एंट्री हो गई। कल हो सकता है कि वो अपना शेयर और भी बढ़ा ले। तो ये केस है एफिशिएंट बट नॉट इफेक्टिव का। अब हम एक केस स्टडी देखते हैं। यहाँ पर बॉस अपने एम्प्लॉय से कह रहा है योर दिस मंथ सेल्स टारगेट इज 2 करोड़। बॉस एम्प्लॉय को टारगेट दे रहे हैं कि आपको इस महीने में 2 करोड़ की सेल्स करनी है। एम्प्लॉय एग्री कर रहा है। नेक्स्ट है, एम्प्लॉय ने टारगेट अचीव कर लिया, लिखा है ग्रेट आई हैव मेड द सेल्स बट इन 35 डेज। उसको ये टारगेट एक मंथ में अचीव करना था, यानी 30 डेज में अचीव करना था, बट वो ये नहीं कर पाई और वो उसने 35 डेज लगा दिए। देखिए, हे मोना यू आर इफेक्टिव बट नॉट एफिशिएंट। क्योंकि उसने टारगेट अचीव कर लिया इसलिए वो इफेक्टिव तो है बट वो एफिशिएंट नहीं है क्योंकि उसने रिसोर्सेस को वेस्ट किया। रिसोर्स टाइम है, टाइम उसने वेस्ट किया। तो ये एक केस है विच इज यू कैन कॉल इफेक्टिव बट नॉट एफिशिएंट, राइट। चलिए एक छोटा सा इनके बीच में हम डिफरेंस देख लेते हैं यहाँ पर। इफेक्टिव और एफिशिएंट, राइट। एम्फेसिस यानी किस बात पर जोर दिया जाता है इफेक्टिव में? इफेक्टिव कहता है डूइंग थिंग्स राइट, यानी आपको सही काम करना है। एफिशिएंसी कहती है डूइंग थिंग्स राइटली। एफिशिएंसी कह रही है कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसको सही तरीके से करना। डायरेक्शन, गोल अचीवमेंट। इफेक्टिव का काम होता है गोल अचीव करना, वट एवर द सर्कमस्टांसेस मे बी यू हैव टू अचीव द गोल। वेर एज एफिशिएंसी इज रिलेटेड विद इनपुट एंड आउटपुट। आपको मिनिमम इनपुट यूज करना है
और मैक्सिमम आउटपुट देना है। अगर कोई ये करता है तो वो एफिशिएंट है। वेयर एज लास्ट टॉपिक है फोकस, डूइंग द वर्क करेक्टली। इफेक्टिव का फोकस होता है डूइंग द वर्क करेक्टली, यानी जो भी आपको काम दिया है उसको आपको सही तरीके से करना है। वेयर एज एफिशिएंसी क्या कहती है? डूइंग द वर्क विद मिनिमम कॉस्ट। आपको जो भी काम दिया जाए उसको आपको मिनिमम कॉस्ट में करना है। चलिए एक लास्ट आपके लिए प्रॉब्लम ले लेते हैं इस वीडियो में। हीरो लिमिटेड टारगेट इज टू प्रोड्यूस 10,000 शर्ट्स पर मंथ एट अ कॉस्ट ऑफ रुपीज 150 पर शर्ट। हीरो लिमिटेड नाम की एक कोई टेक्सटाइल कंपनी है और उसका टारगेट है 10,000 शर्ट्स प्रोड्यूस करने हैं उनको हर महीने में, और एक शर्ट की कॉस्ट होनी चाहिए रुपीज 150। द प्रोडक्शन मैनेजर कुड अचीव दिस टारगेट एट अ कॉस्ट ऑफ रुपीज 160 पर शर्ट। अब यहाँ पे कहा है कि मैनेजर ने टारगेट तो अचीव कर लिया बट कॉस्ट 150 से बढ़ के 160 हो गई। डू यू थिंक द प्रोडक्शन मैनेजर इज इफेक्टिव? So I think yes, he is effective because he has produced 10,000 shirts. Give one reason in support of your answer. As he has achieved the target. अब इसको ये कौन सा केस है? ये केस है where he is effective but not efficient. यानी कॉस्ट उसकी ज्यादा हुई तो इसीलिए effective but not efficient. लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजमेंट होता है उसमें जो मैनेजर्स काम कर रहे हैं उनको उनकी काम की जो जिम्मेदारी है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है और जो अथॉरिटी है उसके हिसाब से अलग अलग लेवल पे बांटा जाता है। जो लोगों की सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है या जिनकी सबसे ज्यादा अथॉरिटी होती है वो लोग टॉप लेवल में रहते हैं, उनसे कम जिनकी रहती है वो मिडिल लेवल में रहते हैं, और उनसे कम जिनकी रहती है वो लोअर लेवल में रहते हैं। कहा गया है एवरी इंडिविजुअल इन द हायरार्की इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ अ पर्टिकुलर टास्क। अब ये जितने भी इंडिविजुअल्स काम कर रहे हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और उनको कोई ना कोई काम पूरा करना होता है। इसी हिसाब से ये हायरार्की बना दी जाती है। अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप बाइंड्स इंडिविजुअल्स एज सुपीरियर्स एंड सबॉर्डिनेट्स। तो जिसकी अथॉरिटी ज्यादा होती है वो सुपीरियर होता है, जिसकी अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी कम होती है वो सबॉर्डिनेट होता है। दिस गिव्स राइज टू डिफरेंट लेवल ऑफ इन एन ऑर्गेनाइजेशन। तो अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मैनेजमेंट के अलग अलग लेवल्स होते हैं। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो लेवल्स होते हैं, पहला होता है टॉप मैनेजमेंट, दूसरा होता है मिडिल मैनेजमेंट और तीसरा होता है लोअर मैनेजमेंट या ऑपरेशनल मैनेजमेंट। तो ये तीन लेवल हैं अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी के हिसाब से। अब टॉप लेवल मैनेजमेंट में कौन कौन होता है? टॉप लेवल मैनेजमेंट में होते हैं प्रेसिडेंट, चेयरमैन या चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, चीफ फाइनेंस ऑफिसर, या इस तरीके के लोग जो सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए, साथ ही जिनके पास सबसे ज्यादा अथॉरिटी होती है। फंक्शंस क्या होते हैं इन लोगों के? कॉम्प्लेक्स एंड स्ट्रेसफुल, डिमांडिंग लॉन्ग आवर्स एंड कमिटमेंट टू द ऑर्गेनाइजेशन। इन लोगों के काम करने का कोई समय नहीं होता, ये चाहे तो लंबे समय तक 24 घंटे भी काम करें तो जरूरी है, क्योंकि यही वो लोग हैं जिनके हाथ में ऑर्गेनाइजेशन का सक्सेस डिपेंड करता है। और इन लोगों का कमिटेड होना बहुत जरूरी है। अगर टॉप मैनेजमेंट कमिटेड है तो ऑर्गेनाइजेशन डेफिनेटली सक्सेसफुल हो सकती है। नेक्स्ट इनका जो फंक्शन होता है टू एनालाइज द बिजनेस एनवायरनमेंट। ये जो बिजनेस एनवायरनमेंट है ये वो सारे फैक्टर्स होते हैं, वो सारी फोर्सेस होती हैं जो किसी भी बिजनेस को अफेक्ट करते हैं। तो बिजनेस एनवायरनमेंट को एनालाइज करना और साथ ही देखना कि ऑर्गेनाइजेशन सरवाइव कर सके अच्छे से, ये जिम्मेदारी होती है टॉप लेवल मैनेजमेंट की। नेक्स्ट है दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर वेलफेयर एंड सर्वाइवल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। यही वो लोग हैं जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऑर्गेनाइजेशन में वेलफेयर हो, साथ ही वो अच्छे से सर्वाइव कर पाए। डिसाइड लॉन्ग टर्म गोल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड स्ट्रेटजीज फॉर देयर अचीवमेंट। ये वो लोग होते हैं जो लॉन्ग टर्म गोल्स डिसाइड करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, साथ ही ये वो लोग होते हैं जो स्ट्रेटजीज को फ्रेम करते हैं। यानी ऑर्गेनाइजेशन, how do you want to see your organization after 3 4 5 years 6 years, and how these goals are going to be achieved. So such kind of strategies are formed by these managers. So these are top level management. Next है middle level management. मिडिल लेवल मैनेजमेंट में जनरली जो आते हैं वो होते हैं डिपार्टमेंटल हेड्स, से मार्केटिंग हेड, प्रोडक्शन हेड, फाइनेंशियल हेड्स, फाइनेंस डिपार्टमेंट के हेड, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के हेड,
और तमाम तरीके के जो भी डिपार्टमेंटल हेड्स होते हैं। इनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं? पहला, मेकिंग मैन पावर प्लानिंग टू सी दैट देयर डिपार्टमेंट हैज नेसेसरी पर्सनल। इनको ये देखना होता है कि इनको कितने लोगों की जरूरत है उनके डिपार्टमेंट में, और क्या उनके पास जितने लोग की जरूरत है उतने लोग हैं या नहीं है। सेकंड है, असाइन नेसेसरी ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू देम। जो भी लोग हैं उनके पास, जो एम्प्लॉयज उनके डिपार्टमेंट में काम करते हैं, उनको ड्यूटीज असाइन करना, रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, ये मिडिल लेवल मैनेजर का काम होता है। कोऑपरेट विद अदर डिपार्टमेंट्स फॉर स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। दूसरे जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करना, जिससे कि ऑर्गेनाइजेशन में सब कुछ स्मूथली चलता है। फॉर एग्जांपल, मार्केटिंग डिपार्टमेंट वाले हैं तो वो प्रोडक्शन वालों से कोऑर्डिनेट करेंगे, फाइनेंस वालों से कोऑर्डिनेट करेंगे। सिमिलरली, जो प्रोडक्शन वाले हैं वो मार्केटिंग वालों से कोऑर्डिनेट करेंगे एंड सो ऑन। तो इनके बीच में डेवलप वो जो म्यूचुअल रिलेशनशिप डेवलप करनी होती है, प्रोफेशनल रिलेशनशिप, वो काम होता है मिडिल लेवल मैनेजमेंट का। नेक्स्ट है, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द एक्टिविटीज ऑफ फर्स्ट टाइम मैनेजर्स। तो जितने भी फर्स्ट टाइम मैनेजर्स होते हैं उनकी सारी एक्टिविटीज के लिए मिडिल लेवल मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है। दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द एक्टिविटीज ऑफ फर्स्ट टाइम मैनेजर्स। आई एम सॉरी, दिस पॉइंट हैज बीन रिपीटेड, काइंडली एलिमिनेट दिस वन। नेक्स्ट है ऑपरेशनल मैनेजमेंट या लोअर लेवल मैनेजमेंट। इसमें कौन लोग होते हैं? इसमें होते हैं सुपरिंटेंडेंट्स, सेक्शन ऑफिसर्स या सुपरवाइजर्स। ये वो लोग होते हैं जो डायरेक्ट वर्कर्स यानी जो लेबर क्लास होती है उनसे कांटेक्ट में होते हैं। ठीक है, इनके क्या फंक्शंस होते हैं? सबसे पहला फंक्शन है सॉल्विंग वर्कर्स प्रॉब्लम्स एंड कंप्लेंट्स, ensuring प्रॉपर वर्किंग एनवायरनमेंट एंड सेफ्टी ऑफ द वर्कर्स। ठीक है, इनका काम है वर्कर्स की अगर कोई भी प्रॉब्लम्स हैं तो उसको सॉल्व करना, अगर कोई भी कंप्लेंट है उसको सॉल्व करना, साथ ही प्रॉपर वर्किंग एनवायरनमेंट है या नहीं है ये देखना, सेफ्टी वर्कर्स की देखना। तो ये इन लोगों का बेसिक काम है। नेक्स्ट है, दे आर द लिंक बिटवीन वर्कर्स एंड द मिडिल लेवल मैनेजमेंट। अब क्योंकि ये वर्कर्स से भी डायरेक्ट टच में रहते हैं और मिडिल लेवल मैनेजर्स से भी डायरेक्ट टच में रहते हैं, तो ये इन दोनों के बीच में लिंक के तौर पर काम करते हैं फॉर क्रिएटिंग बेटर ह्यूमन रिलेशंस विद द वर्कर्स। so they are responsible for creating better human relations with the workers. नेक्स्ट है, इंस्ट्रक्शन ऑफ द मिडिल मैनेजमेंट टू द वर्कर्स आर पास्ट। मिडिल लेवल मैनेजमेंट अगर कोई भी इंस्ट्रक्शंस देता है तो वो इनको देता है और ये वो लाके वर्कर्स को पास ऑन करते हैं। टू मेंटेन क्वालिटी ऑफ आउटपुट, वेस्टेज ऑफ मटेरियल इज मिनिमाइज्ड एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स आर मेंटेन्ड। ये इनका काम है। पहला है क्वालिटी ऑफ आउटपुट, प्रोडक्शन अच्छी क्वालिटी का हो, वेस्टेज कम से कम हो, साथ ही सेफ्टी के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो किया जाए, ये देखना काम होता है ऑपरेशनल मैनेजमेंट या लोअर मैनेजमेंट का। आई होप यहां तक आपको समझ में आया होगा। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। यहां पर है, व्हाट इज मेंट बाय डूइंग थिंग्स राइट। मैंने आपको मैनेजमेंट की डेफिनेशन बताई थी, उसमें मैंने आपको दो वर्ड्स यूज किए थे, एक था इफेक्टिव और एक था एफिशिएंट। जहां तक बात है इफेक्टिव की, तो डूइंग थिंग्स राइट जो है वो काम होता है इफेक्टिवनेस का, और डूइंग थिंग्स राइट एफिशिएंसी का काम होता है। ये दो चीजें थी जिनका मतलब आपको याद रखना है। नेक्स्ट है थर्ड, मिस्टर पवन इज वर्किंग एट द पोस्ट ऑफ सेल्स मैनेजर। मिस्टर पवन सेल्स मैनेजर है इन सुमन लिमिटेड, राइट? सुमन लिमिटेड कंपनी में काम करते हैं। लास्ट ईयर द टारगेटेड सेल्स इंक्रीज टू 2000 यूनिट्स फ्रॉम अर्लियर टारगेट ऑफ 1800 यूनिट्स। पहले 1800 यूनिट्स का टारगेट था जो अब 2000 कर दिया गया। दिस ही अचीव्ड वेरी इजीली। तो 1800 यूनिट्स उन्हें बड़े आराम से सेल कर दी थी। टू अचीव दिस टारगेट ही इंक्रीज द एक्सपेंडिचर ऑन एडवर्टीजमेंट टू ऑलमोस्ट डबल। अब ये जो 1800 से 2000 कर दिया गया उनका टारगेट, तो इसके लिए उनने क्या किया, उनने एडवर्टीजमेंट में खर्चा ऑलमोस्ट डबल कर दिया। डिड सेल्स मैनेजर परफॉर्म हिज ड्यूटी एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली। तो आपका जवाब क्या होना चाहिए कि क्या उन्होंने अपना काम एफिशिएंटली और इफेक्टिवली किया? तो इफेक्टिवली के लिए हम हाँ कह सकते हैं, क्योंकि हाँ, टारगेट तो उनने अचीव कर लिया, 2000 यूनिट्स उनने सेल कर दी। बट क्या वो एफिशिएंटली कर पाए? नहीं, वो एफिशिएंटली नहीं कर पाए क्योंकि उन्होंने कॉस्ट को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। ठीक है, तो हमारा जवाब क्या होना चाहिए यहाँ पे? ही डिड हिज वर्क इफेक्टिवली
but not efficiently.